चलिए, सो लेट अस स्टार्ट विद द चैप्टर वी हैव लेफ्ट व्हेन बिफोर एग्जाम. 6.1 हमने कर ली थी. सो माय टारगेट इज टू फिनिश दिस चैप्टर एज अर्ली एज पॉसिबल सो दैट वी कैन मेक अ प्रॉपर प्लान ऑफ एक्शन टू गेट अ गुड स्कोर इन बोर्ड एग्जाम, राइट? दैट इज गोइंग टू बी हेल्ड इन नवंबर और दिसंबर. वेरी सून द डेट विल बी देयर बाय द बोर्ड, right? Chaliye, let us start with BPT theorem. I have told you little about this. Let us explain it thoroughly. So hum kar rahe the similarity of the triangles. Two triangles are said to be similar if their corresponding sides and their corresponding sides are proportional and their all three angles are equal. Yahi kiya tha humne angle ke similarity ki condition, first condition. That their corresponding sides should be proportional. अगर हमारे पास ए बी सी एंड पी क्यू आर ट्राइंगल हैं, तो ए बी एंड पी क्यू देन बी सी एंड क्यू आर कॉरेस्पॉन्डिंग ए सी एंड ए आर दे शुड बी प्रपोर्शनल पी आर सॉरी एंड देयर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स शुड बी इक्वल. This was the, you can say, result. We have done it earlier that two triangles, they are said to be similar if their corresponding angles are equal and their corresponding sides are in the same ratio. They are proportional, or we say they are in the same ratio, one of the same thing, right? Yesterday we have attended one seminar. In that seminar, the resource person was saying, jo ki already I used to tell you that इससे बड़ी कोई बुक नहीं है आपके लिए एग्जाम में जाने के लिए. एक एक वर्ड इसका पढ़ के जाना, तभी आप लोग जो आपने देखा होगा इस एग्जाम में भी कॉन्सेप्ट जो है वो इसी से उठाए जाएंगे, ठीक है? सो सबसे पहले ये कि साइड्स इसकी प्रोपोर्शनल हैं, दैट मीन सेम रेशियो में है, और एंगल्स क्या हैं, इक्वल. सो उसके बाद हमारे पास एक थ्योरम आई जो कि हम कर रहे थे तब, जिसको कि हम थेल्स थ्योरम और इन अदर वर्ड्स वी कॉल इट बीपीटी थ्योरम, दैट इज बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम. बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम, इसका प्रूफ भी है. कुछ बच्चे इस बात को लेके कंफ्यूजन में रहते हैं कि प्रूफ कैसे पेपर में आएगा. ये पेपर डालने वाले का की सिरदर्दी है. हमें जो डिलीट नहीं है उसको अच्छे से करना है. सो थ्योरम इज, इट इज नोन एज थेल्स थ्योरम, बेटर नोन एज बीपीटी थ्योरम, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम. एंड दिस थ्योरम हैव बीन गिवन by the famous mathematician named Thales, and after his name the name of the theorem it becomes Thales theorem. The ratio of any two corresponding side in two equiangular triangle is always the same. dekho pehle theorem karne se pehle jo hamare paas kuch cheeze di hui hain jinko hame jaan lena zaruri hai, dekhen pehle. sabse pehle two triangles are similar if their corresponding angles are equal and their corresponding sides are in the same ratio. abhi maine bataya, right? If corresponding angles of two angles are equal, then they are known as equiangular triangles. अगर दो triangles के corresponding angles equal हो जाएं, तो हम उनको क्या बोलते हैं? Equiangular triangle. यानी कि उनके लिए एक word हमने क्या रखा? Equiangular triangles. A famous mathematician Greek Thales gave an important truth relating to two equiangular triangles, which is as follows. Ratio of any two corresponding side in two equiangular triangles is always the same. It is believed that he had used a result called basic proportionality theorem for the same. Thales kehta hai ki agar koi do triangles equiangular ho jate hain to unki any two sides ka ratio hamesha equal aata hai. Equiangular hone pe unki sides ka proportional hona tay hai. This is told by Thales, and Thales ने इसी चीज को use करते हुए एक theorem prove किया, जिसको उसने बोला Thales theorem, basic proportionality theorem. But that theorem is, let us see, theorem number 6.1. If a line is drawn parallel to one side of the triangle, if a line is drawn parallel to one side of the triangle, let me make a triangle ABC. Line is drawn parallel to one side of the triangle. Let us take a line BE, which is parallel to BC. मैं नटशेल में गिवन लिखूंगी क्योंकि कुछ भी रिक्वायर्ड नहीं है, आना ही नहीं है थ्योरम का प्रूफ पेपर में, है ना? तो गिवन हमारे पास है एक ट्राइंगल ABC,
दूसरा एक लाइन DE जो कि ट्राइंगल की एक साइड BC के क्या है, पैरेलल है. देयर इज अ लाइन व्हिच इज पैरेलल टू वन साइड ऑफ द ट्राइंगल एंड इंटरसेक्ट द अदर टू साइड्स इन टू डिस्टिंक्ट पॉइंट्स. DE इट टचेस AB एट D एंड AC एट E. AB एट D एंड AC एट E. ठीक है, ये सब हमें गिवन है. अगर ऐसा होता है तो क्या होगा, तो क्या होगा, द अदर टू साइड, इसके तो ये पैरेलल हो गई, ये साइड तो खत्म हो गई, ये जो बाकी की दो साइड्स हैं दे विल बी डिवाइडेड इनटू द सेम रेशियो. दैट मींस व्हाट वी वांट टू प्रूव दैट AD ओवर DB इसकी रेशियो जो है दिस इज इक्वल टू AE ओवर EC. दिस इज कॉल्ड थेल्स थ्योरम. If we are having a triangle, we draw one line parallel to one side of the triangle such that that line intersecting the other two sides at the distinct points, then the other two sides will be divided in the same ratio. In a triangle, line drawn dash to the another side. Bolo kya aayega blank mein? Parallel to the another side. Intersecting the dash sides into two distinct points. Other sides are adjacent sides. Other sides into two distinct points. Then the other two sides will be divided into the same ratio. Line drawn parallel to one side, intersecting the other two sides at a distinct point. This line, what effect it will make on the other two sides? It will divide the other two sides into the same ratio. This is what Thales says, and this is what we will use in doing certain questions, right? So, इसको हमें proof करना है because इसका proof हमारे syllabus में है. हम इसका proof अपने two proof के according भी करेंगे. सबसे पहले हमारे पास proof में AD है, ठीक है? तो आप एक ऐसा triangle choose करो जिसमें AD बैठा हो. ये triangle. इस triangle AD में ADE में अगर मुझे AD चाहिए किसी तरह से, तो मुझे एक फॉर्मूला आता है जिसमें AD इन्वॉल्व हो सकता है, हाफ इनटू बेस इनटू हाइट. ठीक है, तो हम एक कंस्ट्रक्शन का पॉइंट लिखते हैं. आई डोंट हैव हाइट विद मी, तो AD को बेस मानते हुए मैं E से इस ट्रायंगल पे हाइट जो है नेम सेम रख लेते हैं, ई एन ड्रॉ कर देते. तो पहला मेरा कंस्ट्रक्शन का पॉइंट हुआ ड्रॉ ई एन परपेंडिकुलर टू AD. ये सब आपका इधर वाली साइड आएगा. प्रूफ का इधर शुरू करेंगे. सबसे पहले मैंने लिया एरिया ट्राइंगल AD. कुछ बच्चे कहते हैं ये रट्टा है, रट्टा नहीं है. मैंने AD को देख के ट्राइंगल ADE उठा लिया. इसका फॉर्मूला होता है हाफ इनटू बेस. बेस कौन होता है, जिसपे हाइट खड़ी होती है. तो ये बेस हो गया AD. हाइट हमने कंस्ट्रक्शन के थ्रू क्या ले ली, EN. मार्केट को भी मार्केट. सबसे पहले ADE का एरिया, ठीक होगी बात. अब हम लेते हैं नीचे देखिए, चलिए कौन सा साइड दिया हुआ है, DB. तो DB के अकॉर्डिंगली आई शुड हैव ट्राइंगल DBE और DBC. हमें लेना है बेस हाइट, ठीक है, सेम हाइट ले लेंगे. हम लेते हैं ट्राइंगल DBE. इस ट्राइंगल में हमें बेस किसको लेना पड़ेगा, DB को, because our requirement is DB. अब height की बात अगर करें तो आपने छोटी क्लासेस में क्वेश्चंस किए थे इस तरह से ट्राइंगल का एरिया निकालने वाले, तो क्या कहते थे कि प्रोड्यूस्ड बेस पे जो हाइट होती है वही ट्राइंगल की हाइट भी होती है, ठीक है ना. अगर मैं यहाँ पे टिल्टेड या ऐसे खड़ी हो जाऊं टिल्टेड, तो मेरे जो नेक से यहाँ तक की हाइट ही मेरी हाइट होगी तब भी, है ना, यहाँ से सिर से शुरू होके. इसी तरह से अगर एक ट्राइंगल इस फॉर्म में है जिसमें हाइट नहीं है, तो उसके बेस को प्रोड्यूस करके जो ऊपर वाले वर्टेक्स से नीचे लेके आएंगे वही उसकी क्या आएगी, हाइट होगी. आई मीन टू से दैट फॉर राइटिंग द एरिया ऑफ ट्राइंगल DBE, इफ आई एम यूजिंग DB एज बेस अकॉर्डिंग टू माई टू प्रूफ आई हैव टू यूज DB एज बेस, देन हाइट कैन बी यूज एज EN. इज इट क्लियर? क्योंकि अगर मैं DB बेस को प्रोड्यूस कर दू तो उसी बेस पे हाइट EN स्टैंड कर रही है. सेवेंथ में ऐसे क्वेश्चंस आप करके आए हुए, है ना. सो आई एम राइटिंग एरिया ट्राइंगल DBE, दिस इज हाफ इनटू बेस DB इनटू हाइट EN,
एंड मार्क इट टू बी इक्वेशन नंबर टू. जो भी चल रहा है अपने टू प्रूफ की लेफ्ट साइड के अकॉर्डिंगली चल रहा है. एडी के अकॉर्डिंगली ट्रायंगल एडीई लिया, हाफ इनटू बेस ईडी हाइट एन. डीबी के अकॉर्डिंगली ट्रायंगल डीबीई लिया, बेस इज डीबी एंड हाइट इज ईएन. अब हमें क्या चाहिए? हमें तो एडी ओवर डीबी चाहिए. इसका मतलब हम क्या करें, वन को टू से क्या कर दें, डिवाइड कर दें. वन डिवाइडेड बाई टू. कैसे डिवाइड करते हैं दो इक्वेशन को? आपको आपने यूक्लिड किया, दो इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं? लेफ्ट में से लेफ्ट, राइट में से राइट. दो इक्वेशन को ऐड कैसे करते हैं? लेफ्ट में लेफ्ट ऐड हो जाती है साइड, राइट में राइट ऐड. इसी तरह से दो इक्वेशन को डिवाइड कैसे करते हैं? लेफ्ट डिवाइडेड बाय द लेफ्ट एंड द राइट डिवाइडेड बाय राइट. सो यू विल राइट एरिया ट्राइंगल ए डी ई डिवाइडेड बाय एरिया ट्राइंगल डी बी ई. दिस इज इक्वल टू हाफ into AD into EN over half into DB into EN. Half half cut, EN EN cut. You are left with area triangle ADE over area triangle DBE. This is equal to AD over DB. Mark it to be equation number three. हम AD ओवर DB तक पहुंच चुके हैं. हमारा लाइन ऑफ एक्शन अभी AD ओवर DB के अकॉर्डिंगली था सारा लाइन ऑफ एक्शन. एंड नाउ आर लाइन ऑफ एक्शन विल बी अकॉर्डिंग टू आर राइट हैंड साइड एंड दैट इज AE अपॉन EC. अगर हम AE की बात करें तो यू माइट हैव नोटिस्ड इन दिस ट्रायंगल दैट फॉर दिस AE आल्सो आई शुड कंसीडर द ट्रायंगल ADE. ADE ट्राइंगल ही मैं लूंगी, AE को अगर मुझे बेस चाहिए. बट अगर मुझे AE को एज बेस यूज करना है तो मुझे इस AE पे ही हाइट चाहिए होगी. हाइट हम D वर्टेक्स से उठा के AE पर डालें, इसको बोल दें M. सो सेकंड पॉइंट ऑफ कंस्ट्रक्शन इज ड्रॉ DM परपेंडिकुलर टू AE. बिकॉज नाउ आई वॉन्ट बेस एज AE, तो मुझे उसके ऊपर हाइट चाहिए थी, मैंने कंस्ट्रक्शन कर दी. अगेन आई एम राइटिंग एरिया ट्राइंगल ADE. दिस इज हाफ. दिस टाइम अकॉर्डिंग टू आवर प्रूफ वी विल यूज बेस एज AE. दिस इज बेस एंड हाइट बाय कंस्ट्रक्शन इट इज D. मार्क इट इक्वेशन नंबर फोर. नाउ वी आर हैविंग दिस EC in the denominator and we have to choose triangle according to base EC. So isko join kar do DC ko. Kaun sa triangle choose karenge? DEC. Now I'm writing area triangle DEC. This is half. Base to mujhe apne two proof ke accordingly EC ko lena hai. Karthik, pichle concept ke accordingly kya aap mujhe bata sakte ho is triangle DEC ke liye main height kisko choose karun? हाइट किसको? डीसी हाइट है. स्लैंट कभी हाइट होती है? हाइट तो हमेशा सीधी होती है. सीई बेस कोई हाइट मान लिया. डीई ये तो स्लैंट है, स्लैंट कभी हाइट होती नहीं है, हाइट हमेशा 90 डिग्री की होती है. प्रोड्यूस्ड ईसी पे जो 90 डिग्री पे लाइन खड़ी है वो डीएम है, तो हम इसकी हाइट किसको ले लेंगे? डीएम को. ठीक है, so you will use, यही इसका थोड़ा सा जो है tricky point है. this is five. अब फिर से मुझे AE over EC चाहिए, उसके लिए मुझे इन दोनों को divide करना पड़ेगा. आप लिखो divide, four divided by five gives. ADE upon DEC. this is half. AE into DM, half EC into DM. DM DM cut, half half cut. This was 3, 4, 5. Now sixth equation is area ADE upon area DEC
this is equal to AE work upon PC. Mark it to be sixth equation. So you are having two equation. One is equation number 3, which is your output, and another is equation number 6. After doing the whole process, equation number 3rd and 6th, they are our output, according to which we have to finalize the result. Let us see how. अब ध्यान से देखो इक्वेशन नंबर 3rd की राइट हैंड साइड, दिस इज AD ओवर DB, और इक्वेशन नंबर 6 की राइट हैंड साइड AE ओवर EC. इसका मतलब AD ओवर DB, AE ओवर EC दोनों इक्वल हो सकते हैं अगर लेफ्ट हैंड साइड एरिया ADE ओवर एरिया DBE इज इक्वल टू एरिया ADE ओवर एरिया DEC हो जाए. अगर ये दोनों इक्वल हो गई तो इन दोनों का इक्वल होना बिल्कुल जो है वो पॉसिबल हो जाएगा, बिकॉज़ यूक्लिड सेज दैट थिंग्स व्हिच आर इक्वल टू द सेम थिंग्स आर इक्वल टू वन अनदर. दो चीजें अगर सेम चीज के इक्वल हो जाए तो वो आपस में इक्वल हो जाती है. हमें इन दो चीजों को इक्वल प्रूव करना है, तो हम ये प्रूव कर देंगे कि ये दोनों चीजें सेम चीज के इक्वल. इसका मतलब इन दोनों का इक्वल होना जरूरी है. ध्यान से देखो, इसका न्यूमिरेटर है ADE, इसका भी न्यूमिरेटर क्या है ADE. इट न्यूमिरेटर्स तो कह रहे हैं कि हम इक्वल हैं. प्रॉब्लम कौन क्रिएट कर रहा है? डिनोमिनेटर. इसमें है एरिया DBE और इसमें है एरिया DEC. अगर DBE एंड DEC का एरिया इक्वल हो जाए तो नेचुरली लेफ्ट हैंड साइड दोनों की क्या हो जाएगी? इक्वल. देखिए जरा, ये है हमारा DBE और ये है हमारा DEC. इन दोनों का एरिया कैसे इक्वल होगा? ये नाइन्थ में आपने एक चैप्टर जो डिलीट हो गया था आपके सिलेबस में से, उसके अकॉर्डिंगली होगा. अभी बता देती हूँ मैं कैसे. नाइन्थ में एक चैप्टर होता था एरिया ऑफ पैरेललोग्राम एंड ट्राइंगल्स, नाइन्थ चैप्टर, दैट बीन डिलीटेड फ्रॉम द सिलेबस. उसी का रिजल्ट मैं यहाँ पे यूज करूंगी आपको बता के कि अगर हमारे पास दो ट्राइंगल्स हैं, जैसे कि यहाँ पे है DBE एंड DEC, उनका बेस सेम है. ये इनका बेस हो गया सेम बेस, DE कॉमन बेस हो गया. टू ट्राइंगल्स हैविंग द सेम बेस, पहली कंडीशन है बेस सेम हो, सेकेंड कंडीशन है लाई बिटवीन सेम पैरेलल लाइंस. ये इन ट्राइंगल का सेम बेस हो गया, पहली कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई. और जिन दो लाइंस के बीच में ये ट्राइंगल्स लाई कर रहे हैं, यही दो लाइंस हैं, इससे बाहर तो ट्राइंगल जा ही नहीं रहे. DE ऊपर वाली लाइन है जिस जो ट्रायंगल की लिमिट है, उससे बाहर ट्रायंगल नहीं जा रहे. BC नीचे वाली लाइन है जो ट्रायंगल्स की लिमिट है, जिसके बाहर ट्रायंगल नहीं जा रहे. जिन दो जो दो लिमिट वाली लाइन है जिनके बीच में ट्रायंगल लाए कर रहे हैं, अगर वो दो लाइंस पैरेलल हो जाए, दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाइड, क्योंकि DE BC के पैरेलल है. ये कहां से पता चल रहा है? गिवन था. दोनों ट्रायंगल्स का बेस सेम हो गया, सेम बेस दे आर हैविंग. And the triangle in between which they lie, the line between which they lie, they are parallel. ऐसे केस में जो ट्राइंगल्स होते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमारा ट्राइंगल 1 DBE है and DEC second triangle है, they have equal area. This is a result of ninth standard that we haven't done it in the previous class. Chapter was related, but we have to use it. कैसे लिखेंगे हम? Here ट्राइंगल DEC एंड ट्राइंगल DBE हैव द सेम बेस DE एंड लाई बिटवीन द सेम पैरेलल लाइंस DE and BC. सेम है दोनों के लिए लाइन पैरेलल, लाइन पैरेलल जिनके बीच में वो लाई कर रहे हैं, और सेम बेस है. देयरफोर थ्योरम कहता है एरिया ट्राइंगल DEC इज इक्वल टू एरिया ट्राइंगल DBE. मार्क इट टू बी इक्वेशन नंबर 7. दोनों का एरिया इक्वल आ गया. ठीक हो गया कार्तिक? अब आगे हम क्या करते होते थे, इसको पुट करवाते थे कि किसी एक इक्वेशन में DEC को या DBE को दूसरे से रिप्लेस कर दो, पर अब प्रूफ तो आने नहीं है. अब सीधा देखो, न्यूमिरेटर्स इक्वल थे
डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर इक्वेशन नंबर 7 से इक्वल हो गए। इसका मतलब 6 एंड 3 की लेफ्ट हैंड साइड्स क्या हो गई? इक्वल। तो अगर लेफ्ट हैंड साइड्स इक्वल हुई तो राइट भी इक्वल। तो हम सीधा लिख देते हैं फ्रॉम 3, 6 एंड 7 फ्रॉम 3, 6 एंड 7 वी गेट दीस टू बी इक्वल दीस साइड्स टू बी इक्वल देयरफॉर AE ओवर EC इज इक्वल टू DB ओवर सॉरी AD ओवर DB। वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट विच वी हैव डिराइव्ड बाय प्रूविंग थेल्स थ्योरम। वी आर गोइंग टू यूज इट इन सो मेनी क्वेश्चंस। सो प्लीज रिमेंबर इट दैट इफ अ लाइन इज ड्रॉन पैरेलल टू वन साइड ऑफ द ट्रायंगल इंटरसेक्टिंग द अदर टू साइड्स एट द डिस्टिंक्ट पॉइंट then that line will divide the other two sides in the same kya ratio that means acha pehle bol diya koi baat ad over db equal to ae over ec is it okay this is called Thales theorem proof ek bar kar lena proof delete nahi hai par proof mein se question kaise puchta hai it's up to the examiner right Is it okay? चलो लेट अस स्टार्ट द एक्सरसाइज। इसका कन्वर्स एक बार मैं बता देती हूँ। कन्वर्स का मैं प्रूफ नहीं करवाने लगी, कन्वर्स सिंपली बता देती हूँ। पेज देखो, पेज नंबर 126। अगर हमारे पास कहता है एक ट्राइंगल है और एक लाइन है उस ट्राइंगल में इस तरह से कि वो लाइन बाकी की दो साइड्स को जहां जिसको वो टच कर रही है सेम रेशियो में डिवाइड कर रही है। देयर इज अ ट्राइंगल एंड अ लाइन। इफ दिस लाइन डिवाइड्स द टू साइड व्हिच इट इज टचिंग इन द सेम रेशियो दैट मींस एडी ओवर डीबी इज इक्वल टू एई ओवर ईसी। अगर ऐसा होगा तो दिस लाइन will parallel to the third side DE parallel to BC। दोनों तरह से रिजल्ट यूज होगा, थ्योरम के वे में भी और इसके कन्वर्स के वे में भी। थ्योरम के वे में कैसे होगा? लाइंस पैरेलल दी होंगी और हम रेशियो साइड्स की ले सकेंगे। दिस इज द थ्योरम वे टू यूज दिस रिजल्ट। और कन्वर्स वे कैसे होगा? रेशियो दी होगी और उसके थ्रू हम लाइंस को क्या कह देंगे? एक्सरसाइज 6.2 में आप देखोगे इस थ्योरम की और इससे कन्वर्स की एप्लीकेशन कि कभी कभी हमें लाइंस पैरेलल दी होंगी, हम रेशियो ऑफ द साइड्स यूज कर लिया करेंगे, ले आया करेंगे। और कभी कभी हमें रेशियो ऑफ द साइड्स दी होगी उसको यूज करते हुए हम क्या ले आया करेंगे? पैरेलल लाइंस। दोनों तरह से ये रिजल्ट जो है वो यूज होगा। मेरा रजिस्टर पकड़ाना यार, जल्दी जल्दी रजिस्टर, अटेंडेंस रजिस्टर। राघव नोट करना सर, रोल नंबर 1 एब्सेंट, 3 इनमें से जो क्लास में होंगे उनका रब कर देंगे। रोल नंबर 1, 3, 6, 7, 8, 10, 11, 13, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 26 से लेके 30 तक सारे एब्सेंट, 32, 33, 35, 36, 37। सिक्स रोल नंबर का नेम काट दो बीच में से, भूमिका इज देयर। कितने स्टूडेंट हैं? How many are there? Eighteen are present. यहाँ पे 14 absent हैं। अच्छा ठीक है, 14 absent. देख लो, I was expecting कि मतलब नया नया झटका लगा है तो शायद सारे आज क्लास में प्रेजेंट होंगे, बट दे लीस्ट बॉदर, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है ना।
बेटे ठीक है, फिर अगर आपको फर्क नहीं पड़ रहा अपनी परफॉर्मेंस के बावजूद भी, तो फिर आपका भगवान ही रखवाला है। विनीता आपकी प्रेजेंट मार्क हो गई है, आप क्यों हैंड रेस कर रहे हो? विनीता एब्सेंट तो नहीं है मार्क 42, फिर क्यों हैंड रेस कर रहे हो? चलो, सो दिस इज ऑल अबाउट द थ्योरम पार्ट। लेट अस स्टार्ट विद एक्सरसाइज 6.2। एक्सरसाइज 6.2। फर्स्ट क्वेश्चन, इन द फिगर देयर इज अ ट्राइंगल एबीसी। हाँ जी, प्रूफ नहीं मैंने करवाया, नहीं बाद में कर लेंगे अगर करना हुआ। इतना क्यों करना, प्रूफ के पीछे करना हुआ तो बाद में कर लेंगे। डीई प्रूफ का रिजल्ट पता चला, यूज कैसे होना है, बस ठीक है। डीई इज गिवन टू बी पैरेलल टू बीसी, वैल्यू ऑफ एडी इज 1.5, वैल्यू ऑफ डीबी इज 3, वैल्यू ऑफ एई इज 1, फाइंड द वैल्यू ऑफ ईसी। ईसी इज टू बी फाइंड आउट। जहां पे लाइंस पैरेलल दी होंगी वहां पे हमेशा कौन सा थ्योरम यूज करना है? थेल्स थ्योरम। सो एज डीई पैरेलल टू बीसी, कुछ लिखने की वैसे जरूरत नहीं है, दैट बाय थेल्स थ्योरम बिकॉज नॉट रिक्वायर्ड एट ऑल। हम सीधा करते हैं बाय थेल्स थ्योरम, एडी ओवर डीबी इज इक्वल टू एई ओवर ईसी। साइड्स की रेशियो सेम होगी, वैल्यू पुट करो, एडी इज 1.5, डीबी इज 3, AE is 1 and EC as it is. Cross multiply. पहले इसको सॉल्व कर लो, दिस इज 0.5 इज इक्वल टू 1 ओवर EC. सो EC इज इक्वल टू 1 ओवर 0.5, दैट मीन्स 10 ओवर 5 एंड इट विल कम आउट टू बी 2. ठीक है, सेकेंड पार्ट इसका अपने आप करोगे। 6.2 क्वेश्चन नंबर सेकेंड, देयर इज अ ट्राइंगल पी क्यू आर। फर्स्ट पार्ट आई एम डूइंग, देयर इज अ लाइन ई एफ such that PE is 3.9, EQ is 3, PF is 3.6, FR is 2.4. This time we have to tell whether EF is parallel to QR or not. अब lines parallel नहीं दी हुई, हमने जज करनी है कि वो parallel है कि नहीं, तो इसके लिए हम क्या चेक करेंगे? Ratio of the sides. So let us check PE over EQ. 3.9 over 3, this is 1.3. Let us check PF over FR, this is 3.6 over 2.4, 3 upon 2, this is 1.5. So what we noticed, that the ratio of the two sides, PE over EQ, this is not equal to PF over FR. So what you can say about EF and QR? They are not parallel. Therefore, this implies EF is not parallel to QR. Second part you will do yourself. Let us do the third part. Triangle chapter अगर बाद में भी किसी को करना है तो उसका एक ही तरीका है कि जितना क्लास में होता है उसका होमवर्क डेली अपना करो और उसको अच्छे से रिवाइज करो। अगर आपने एंड में इस चैप्टर को करना शुरू किया कुछ भी नहीं पता चलना, क्योंकि आगे आगे डिफिकल्ट होता जाएगा चैप्टर। थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट इज
value of this whole PQ, this is 1.28, and value of PR, this is 2.56. PE is 0.18 and PF is 0.36. और हमें फाइंड करने के लाइंस पैरेलल हैं कि नहीं। अब इसके लिए आपको EQ की वैल्यू चाहिए, क्योंकि हमें रेशियो जो है वो PE ओवर EQ की देखनी है ना। तो EQ निकालो भैया। EQ कैसे आएगा? टोटल PQ में से PE को क्या कर दो? 1.28 माइनस 0.18। EQ की वैल्यू 1.1 आ गई हमारे पास। देन FR, लेट अस फाइंड FR. FR, दिस इज इक्वल टू PR माइनस PF. दैट इज 2.56 माइनस 0.36. दिस इज 2.2. So now सारा कुछ आ गया, let us find the ratio. PE over EQ, 0.18 over 1.1. 18 over 110. पहले की वैल्यू 9/55 आ रही है, दूसरे की वैल्यू निकालो। PF ओवर FR, 0.36 ओवर 2.56, 36 ओवर 256, कहाँ पे 2.2? ओह सॉरी, FR इज 2.2, ऊपर 10 नीचे 100, 36 ओवर 220. ये भी हमारे पास आ गया 9/55. सो रेशियो कम्स आउट टू बी द सेम, देयरफॉर लाइंस आर, दिस इज ऑल अबाउट फॉर टुडेस लेक्चर. सो टुमारो प्लीज डू कम विद योर पेरेंट्स टू सी योर शीट्स, सो दैट यू कैन कम टू रियलाइज योर मिस्टेक, राइट?